खोल दिया, आप लोग देख सकते हैं कनेक्टिंग तक आ गए हैं। इसका ब्लॉक को खोल लिए हैं, हेड को खोल लिए हैं और इधर से मैग्नेट को भी पूरा खोल लिए हैं। यहाँ पर से हम चेक कर रहे हैं तो देखिएगा ये जो कनेक्टिंग है थोड़ा सा प्ले कुछ ज़्यादा दिखा रहा है, लेकिन इसमें से आवाज़ नहीं है, आवाज़ नहीं आ रहा है। पहले साइड प्ले है लेकिन आवाज़ नहीं है, साइड प्ले थोड़ा सा ज़्यादा है, ज़्यादा भी नहीं है। लेकिन फिर भी हम देखेंगे कस्टमर से बात करके क्या बोलेगा। अगर पूरा इंजन को खोल के बनाने बोलेगा इसे भी हम कर देंगे, लेकिन आवाज़ इससे नहीं है, खाली प्ले कुछ थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है।